हमारे शास्त्रों में काफी कुछ बताया गया है। दिनचर्या से लेकर और भी तरह की बातें कही गई हैं। शास्त्रों में खर्राटों से भी आपको काफी बातों का पता लगता है। खर्राटों से व्यक्ति का स्वभाव का पता लगता है। आपको बता दें, हर कोई व्यक्ति कभी न कभी खर्राटे तो लेता ही है, लेकिन कभी कभी ये स्थिति आपके साथ सोने वाले के लिए भी बहुत ही पीड़ादायी बन जाती है। जी हाँ, खर्राटे अगर थोड़ी मात्रा में हो तो शायद किसी को तकलीफ ना हो, लेकिन अगर आप जोर जोर से खर्राटे ले रहे हैं तो इससे ना सिर्फ दूसरे इंसान को परेशानी होती है, बल्कि आपके हेल्थ पर गहरा असर डालता है। बता दें कि खर्राटे आपको एक गंभीर बीमारी की तरह खींचता है। तो चलिए जानते हैं कि इससे कैसे छुटकारा पाया जाए। खर्राटे की वजह से आपकी खुद की नींद पूरी नहीं होती है, जिसकी वजह से आप बीमारियों से चुंगल में फंसते चले जाते हैं, जो कि किसी भी नजरिए से ठीक नहीं है। ऐसे में आप परेशान होकर अवसाद के शिकार हो जाते हैं। बता दें कि एक शोध में यह बात साबित हो चुकी है कि खर्राटों से इंसान को दिल की बीमारी हो जाती है। जिस इंसान को ज्यादा खर्राटे आते हैं उसे हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। हालांकि एक रिसर्च में यह भी बताया गया है कि लगभग 75% से अधिक स्वास्थ्य वयस्क सोते हुए खर्राटे लेते हैं। खर्राटा लेना गलत बात नहीं है, लेकिन जैसे जैसे इसकी मात्रा बढ़ती जाती है वैसे वैसे आपको दिल की बीमारी का खतरा भी बढ़ जाता है। खर्राटे लेने वाला व्यक्ति ये जानने की कोशिश करता है कि आखिर इससे छुटकारा कैसे पा सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको खर्राटे से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है इससे रूबरू कराते हैं। खर्राटे से छुटकारा पाने के उपाय। शोध में ये बात भी सामने आई है कि खर्राटे लेने वाले 75% लोग एनीमिया के शिकार हैं, जो हृदय रोग को बढ़ा सकता है। तो आइए जानते हैं कि इन समस्याओं से कैसे बचा जा सके। करवट से सोएं। आमतौर पर पीठ के बल सोने का तरीका बेस्ट होता है, लेकिन ऐसे में खर्राटे की स्थिति बढ़ जाती है। इसके लिए आपको करवट लेकर सोना चाहिए। इससे खर्राटे लेने की समस्या कम हो सकती है। खूब पानी पिएं। पानी शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे में हर इंसान को खूब पानी पीना चाहिए। बता दें कि पानी की कमी की वजह से भी खर्राटे आते हैं। ऐसे में खूब पानी पीना चाहिए, क्योंकि नाक सूख जाती है, जिसकी वजह से खर्राटे तेज होते जाते हैं। ऐसे में पानी का पीना बहुत ज़रूरी है। वजन कम करें। अधिकतर लोग ऐसे होते हैं जो वजन बढ़ाने के वजह से खर्राटे की समस्या से जूझते हैं। ऐसे लोगों को अपना वजन फौरन कम करना चाहिए। इससे खर्राटे की समस्या दूर हो सकती है। नेक्स्ट 9 स्पिरिचुअल की रिपोर्ट।